अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल होम डिज़ाइन पाकिस्तान। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आप नाजरीन के लिए एक 5 मरला मकान के मुकम्मल ग्रे स्ट्रक्चर की कॉस्ट लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों, आमतौर पर ये देखा गया है कि जब भी पाकिस्तान में मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद जब भी अपना नया घर शुरू करते हैं तो उसको शुरू करने से पहले अखराजात का मुकम्मल तखमीना नहीं लगाते। इसका नुकसान ये होता है कि जब वो घर की फिनिशिंग के मरहले तक पहुंचते हैं तो उनके पास पैसे की अक्सर कमी देखने में आती है। तो दोस्तों, अगर आप हाल ही में कोई घर बनाने जा रहे हैं या मुस्तकबिल में कोई 5 मरले का घर बनाने का इरादा रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम आपको एक 5 मरला मकान की मुकम्मल ग्रे स्ट्रक्चर की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट से आगाह करेंगे ताकि मुस्तकबिल में आपको घर की कंस्ट्रक्शन के दौरान पैसे की कमी का सामना ना हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। नादरीन, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जल्दी से कर दें और इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। नादरीन, 5 मरला मकान का ग्रे स्ट्रक्चर या ढांचा तैयार करने के लिए हम सबसे पहले बुनियादों से काम का आगाज़ करते हैं, जिसके लिए आपको ईंटों की ज़रूरत पेश आएगी। नादरीन, 5 मरला मकान की तैयारी के दौरान इस्तेमाल होने वाली ईंटों की तादाद के बारे में अगर हम बात करें तो सिंगल स्टोरी 5 मरला मकान के अंदर आपकी तकरीबन 30,000 से लेकर 35,000 तक ईंट इस्तेमाल होगी। नाजरीन, यहाँ पर एक बात जहन नशीन कर लें कि पाकिस्तान में मरले का साइज़ हर जगह अलग होता है, इसलिए जगह के हिसाब से ईंटें और मटेरियल कम या ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा अगर आप दीवारों का साइज़ बढ़ा दें, मसलन 9 इंच की जगह 12 इंच की दीवारें रखें तो भी ये तादाद बढ़ सकती है। नाजरीन, दूसरे नंबर पर अगर हम रेत की बात करें तो ये आपकी तकरीबन 1100 सैकड़े से लेकर 1200 सैकड़े तक इस्तेमाल होगी। रेत के हवाले से अगर बात करें तो ये 2 किस्म की होती है। एक नॉर्मल क्वालिटी की रेत होती है जो कि आपको कम कीमत में दस्तयाब हो जाएगी, जबकि दूसरी किस्म दरियाई रेत या फाइन सैंड की होती है जिसको आम तौर पर चुनाई के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसका रेट भी ज़्यादा होता है। नाजरीन, अगर बात करें सीमेंट की तो 5 मरला सिंगल स्टोरी मकान की तैयारी के दौरान ये आपके तकरीबन 360 बैग इस्तेमाल होंगे। और दोस्तों, सीमेंट के रेट की बात करें तो वो भी तकरीबन 6 रोज़ में तब्दील होता रहता है। सीमेंट की सिलेक्शन के दौरान हमेशा अच्छी क्वालिटी के सीमेंट का इंतखाब करें। अच्छे सीमेंट की सिलेक्शन करने से खर्चे में कुछ इजाफा तो होगा, लेकिन घर की पायदारी कई गुना बढ़ जाएगी। इसके बाद अगर बात करें सरिया या स्टील की तो 5 मरला घर का ढांचा खड़ा करने के लिए आपका 2 टन से लेकर 2.5 टन तक सरिया इस्तेमाल होगा। दोस्तों, सरिये के रेट की बात करें तो ये भी सीमेंट की तरह ऊपर नीचे होता रहता है और सरिये की सिलेक्शन के दौरान हमारा आपको मशवरा है कि आप हमेशा अच्छे गेज का सरिया इस्तेमाल करें ताकि घर की मजबूती लंबे अरसे तक कायम रहे। सरिये के बाद हम बात करेंगे घस्सू या मड सैंड की। ये आम तौर पर बुनियादों में इस्तेमाल होती है। इसकी क्वांटिटी की बात करें और ये आपकी 3000 सैकड़ा तक इस्तेमाल होगी। नाजरीन, घर की तैयारी के दौरान ब्रिक टाइल्स का इस्तेमाल भी नहायत ज़रूरी है। ये आम तौर पर लेंटर डालने के बाद छत को बारिश और धूप के असरात से महफूज रखने के लिए इस्तेमाल होती हैं और ये आपकी तकरीबन 3000 से लेकर 3500 के दरमियान इस्तेमाल होंगी। आखिर में अगर हम बात करें लेबर रेट की तो ये भी इलाके के हिसाब से तब्दील होता रहता है। आम तौर पर लेबर रेट आपको 180 रुपये से लेकर 250 रुपये स्क्वायर फीट तक अदा करना होगा। किसी भी मकान के ग्रे स्ट्रक्चर या ढांचे के मुतालिक ये बात जान लें कि इसमें घर की फिनिशिंग, इलेक्ट्रिसिटी और प्लम्बरिंग वगैरह का काम शामिल नहीं होता। तो नाजरीन, अगर हम 5 मरला मकान के कवर एरिया की बात करें तो ये तकरीबन 1200 स्क्वायर फीट होगा। अगर आपका मरला छोटा है या घर के अंदर ओपन एरिया ज़्यादा है तो ये एरिया कम भी हो सकता है। और नाजरीन, अगर हम आजकल ग्रे स्ट्रक्चर की मुकम्मल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात करें तो ये तकरीबन 800 रुपये से लेकर 900 रुपये पर स्क्वायर फीट आती है। इस हिसाब से 5 मरला मकान की दीवारें और छत खड़ी करने पर आपका 10 लाख से लेकर 10,50,000 रुपये तक खर्चा आएगा। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी कवरेज पसंद आई है तो इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करना मत भूलिएगा। अब दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।